हे फूडीज, आज हम बनाएंगे तुलसी अदरक की कैंडी नॉर्मल कफ और कॉल्ड के लिए। तो इसके लिए आप रोस्टेड अदरक ले लीजिए, उसको पील करके फिर उसको मिक्सर में डाल के पेस्ट बना लीजिए। फिर एक पैन लीजिए, उसको ड्राई रोस्ट कर लीजिए। फिर इसमें तुलसी और काली मिर्च ऐड कर दीजिए और फिर जैगरी ऐड कर दीजिए। जैगरी ऐड करने के बाद थोड़ा मेल्ट हो जाए उसके बाद उसमें घी ऐड कर दीजिए। और फिर जब ये एकदम से मेल्ट होके कैंडी की शेप लेने लगे तब इसमें बटर पेपर लेके उस पर शेप दे दीजिए। जो भी आपको पसंद हो वो शेप दे दीजिए और ये आपकी कैंडी रेडी है। बड़ों को दीजिए, बच्चों को दीजिए।